हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका मेरे बच्ची हाउस में। और ये देखिए मेरे पैरट्स, ये देखिए आज मैंने इनका जो है काकून वाला जो लगा रहता है वो निकाल दिया है। उससे मेरी वीडियो अच्छी नहीं बन पाती है और आप लोग को अच्छे से पैरट्स नहीं दिख पाते हैं। और ये देखिए इसका नाम चुन्ना है, आपको बताया था ना कि इसका नाम चुन्ना है। ये सबसे आगे बैठ जाता है, कभी भी बनाइए इसकी वीडियो तो ये डरता नहीं है बिल्कुल, और आगे बैठ जाएगा। और ये ऊपर देखिए, ये ऊपर बैठा हुआ है, लो चला गया। ये दोनों वैसे जनरली ये अपने पेयर में ही बैठते हैं। और मैंने आपको बताया था मेरी एक मटकी में जो है अंडे रखे हुए हैं बजरी पैरट्स के। और इसके पहले वाली वीडियो में जाके देखिएगा कि बजरी पैरट्स ने जो है एक बच्चा जो है निकाल लिया है अंडे में से, और बाकी नहीं निकाले हैं। और धीरे धीरे बच्चा जो है बड़ा भी हो रहा है। हाँ ये देखिए इसी का बच्चा है जिसकी नोज़ जो है ब्राउन दिख रही है, इसी का बच्चा है। जब से इसका बच्चा हुआ है तब से ज़्यादा लड़ाई करने लगी है। ये देखिए कुछों को तो कैसा लग रहा है आपको ये वाला, कमेंट में बताइएगा आपको कैसे लगते हैं मेरे पैरट्स। और आज मैंने इनके खाने में दिया है, राइस बनाए हैं और थोड़ी सी दाल डाल दी है ताकि स्पाइसी रहे। और जब भी कुछ खाने के लिए रखो तो चुन्ना से रहा नहीं जाता है। चुन्ना जो है, हाँ ये दोनों मेल हैं, ये सबसे पहले खाने आते हैं, फिर सबको जाके बताएंगे कि ऐसा बना है, टेस्टी है कि नहीं। और पानी रखा है, ये देखिए कितने अच्छे से खा रहे हैं। इन्हें जो है स्पाइसी चीज़ें बहुत पसंद है खाने में, जैसे तहड़ी रख दीजिए, पुलाव रख दीजिए, और राइस रख दीजिए, दलिया रख दीजिए। और आपको अगर कुछ जानकारी लेनी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में मुझसे पूछ लीजिएगा, मैं आपको बता दूंगी कि इन्हें और क्या पसंद होता है खाने में। ये देखिए सारे पैरट्स आ गए हैं अपने ब्रेकफास्ट को टेस्ट करने के लिए कि कैसा बना है। अब होगी यहाँ पे लड़ाई। ये देखिए जब तक ये खा रहे हैं तब तक दूसरे का टारगेट है कि मटकी में अटैक किया जाए। पूरे दिन यही रखवाली करनी पड़ती है। चला गया, जैसे ही देख लिया होगा कि आ रहा है मालिक इस मटकी का। ये वाइट कलर का है, इसका पूरा येलो हो जाएगा फेस। इन्हें उतरने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है, ये देखिए काफ़ी आलसी लग रही हैं ये। और ये देखिए मटकी झुला रहे हैं, ये देखिए झूला झूल रहे हैं, मटकी कोई बना लिया इन लोगों ने झूला अपना। और उधर मुंह करके बांधनी पड़ी है मटकी, क्योंकि जिसकी बीच वाली मटकी है जिसमें मतलब अंडे हैं, तो वो किसी को और को मटकियाँ लेने नहीं देती है। दूसरी भी कहती है भाई मेरे ही बच्चे हों बस इस पिंजरे में, और मेरी पॉपुलेशन बढ़े यहाँ पे, यही चाहती है। तो इसलिए बहुत दिन से फ़ाइट कर रही है, 3 दिन से तो फ़ाइट कर ही रही है। अब शायद उसका माइंड जो है थोड़ा कूल हो गया है, अब थोड़ा शांत है। अब शाम तक देखते हैं क्या रिपोर्ट आती है। ये देखिए नीचे उतर के खा नहीं पाएंगे लगता है, ये ऊपर से ही सब कर लेंगे। और आज शाम को देखते हैं इनको क्या बनाएंगे। ये देखिए पैरट्स को, ये देखिए वाइट वाला लीची, ये फीमेल है। अब मुझे पता चल गया ये फीमेल है, क्योंकि जो फीमेल होती है वो मटकी में बैठती है, और इसका ये जो पार्टनर है ये ब्लू वाला ये है, और ये मेल है। ये दोनों एक मटकी में बैठते हैं, दिन भर सफाई करते हैं अपने घर की। दाने उसमें चले जाते हैं, वही साफ करते रहते हैं ये लोग।
दाने भी खुद ले जाते हैं, रखते हैं, यही करते रहते हैं दिन भर। और ये देखिए ये दिया है, दाल और राइस दिए हैं। जल्दी बना लेती हूँ मैं इनके लिए, नहीं तो ये क्या खाएंगे, सुबह से भूखे बैठे रहते हैं। वैसे तो ये अपना दाना खाते हैं, बट चाहिए भी कुछ, मतलब अब डेली देते हैं तो ये वेट करते हैं कि कुछ बन के आएगा। और देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये जो खा के आएंगे वो अपना मुंह पोंछेंगे, किससे, डंडी से पोंछेंगे। ये देखिए ये अभी कर नहीं रहा है, अभी कर रहा था तो थोड़ा मेरा कैमरा जो है वो नीचे हो गया। ये अब आपको मैं दिखाती हूँ वो बच्चा जो है, इस बीच वाली जो मटकी है, जैसे देखिए मेरे पास 5 मटकी हैं, 1 2 3 4 और ये एक इधर लगी साइड में 5, ठीक है। तो ये जो बीच वाली जो मटकी है, इसमें बताया था मैंने आपको अपनी पहली वीडियो में कि इसमें जो है एक बच्चा है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या कर रहा है वो बच्चा। ये देखिए, अब इसकी मटकी में हम हाथ नहीं डाल सकते हैं, ये अंधेरा हो रहा है, इसमें तो दिखाई नहीं दे रहा है, लाइट नहीं आ रही है थोड़ी सी, वरना ये अभी थोड़ी देर पहले ये चल रहा था, पूरी मटकी में गोल गोल घूम रहा था। आई थिंक अपनी मदर को ढूंढ रहा होगा, और मदर तो इनकी बहुत बिजी हैं कि किसको निपटा दिया जाए पिंजरे में। और अभी सो रहा है, आई थिंक खाना खा लिया होगा उसने। इनके जो पापा हैं वो ये हैं, प्यारे से ग्रीन और येलो, बहुत प्यारे हैं, बड़ा प्यार करते हैं ये अपने बच्चे से। और दिन भर बैठे रहते हैं अंदर, और इनकी जो फीमेल है वो बाहर मोर्चा हैंडल करती है कि कैसे लड़ाई की जाए, किसको शासन ना करने दिया जाए इस पिंजरे में। देखिए लाइन से बैठ गए हैं, ये देखिए 1 2 3 4। काउंट करके बताइएगा कितने पैरट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, और मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है। अगर पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और कमेंट भी करके बताइएगा। आप लोगों के कमेंट बहुत कम आते हैं, तो बताइए कि किसके पास ये वाले जो है बजरी पैरट्स हैं, किस किस ने पाल रखे हैं ये बजरी पैरट्स। और किसी को अगर चाहिए होगा तो मुझसे मैसेज में बोल सकता है, बट ज़्यादा दूर हम इनको प्रोवाइड नहीं करवा पाएंगे आपको। और ये देखिए, वो देखते हैं बच्चा आया कि नहीं आया पास, वो नहीं दिखाई दे रहा है, कोशिश तो बहुत की जा रही है। हाँ देखिए मूवमेंट कर रहा है ना, हिल रहा है वो। हाँ लेकिन इसकी आंखें खुल गई हैं। किसी दिन मैं आपको हाथ में लेके दिखाऊंगी कि हाथ डालने में एक्चुअली अभी हमें जो है डर लग रहा है उसकी मटकी में, नहीं तो वो अटैक कर देगी, अभी काट लेगी, और काट ही लेगी, उसे डर लगेगा कि हम उसका बच्चा कहीं लेके जा रहे हैं। ये सब इन लोग एक्चुअली अलाउ नहीं करते हैं, चुपचाप कर लिया जाए तो कर लेंगे, लेकिन वैसे इन लोग ये नहीं अलाउ करते, क्योंकि अगर 2-3 होते तो हम उठा लेते, या तो फिर अभी कुछ टाइम बाद हम इनकी मटकी साफ़ करेंगे तब आपको दिखाएंगे इनके बच्चे। और अभी जो है आई थिंक ये 7-8 डेज़ का हो गया है। 10 डेज़ में इनकी आइज़ खुल जाती हैं, बट इसकी मुझे अभी मैंने ध्यान से चेक नहीं किया है, तो मतलब ऐसा बता रहे थे बच्चे की जो है इनकी आइज़ खुल गई है, तभी ये घूम रहा है मम्मी। ये देखिए ये दूसरे पेयर है, ये कंटिन्यू झाँका ताकी कर रहा है, और इसको हटाना पड़ेगा मुझे, नहीं तो ये इसमें घुस जाएगा और बच्चे को जो है नुकसान पहुंचा देगा फालतू। और वो तो छोटा है, वो क्या जाने, और आदत से मजबूर है ना। इनके पास बाजू वाली इनकी ये जो टेढ़ी है उस साइड फेस करके लगी हुई है, वो इनकी मटकी है, लेकिन ज़बरदस्ती लड़ाई मोल लेनी है इन लोगों को। हटा दिया मैंने थोड़ा सा कैमरा पास करके, डर गई ये। और ये देखिए मेरे पैरेट्स, ये देखिए यहाँ बैठे हुए हैं। चलिए आज पूरी वीडियो में इन लोगों ने थोड़ी सी लड़ाई नहीं करी तो अच्छा लग रहा है। ये देखिए ये लकड़ियाँ छील रहे हैं, ये जो इनके लिए डंडियाँ लगाई थी वो पूरी वाइट कर ली इन लोगों ने ब्राउन से छील के। तो चेंज कर देते हैं हम इनकी लकड़ियाँ अभी, हालांकि बारिश हो रही है तो अभी तो सारी फूल गई होंगी। और किसी दिन हम इनका वीडियो बनाएंगे कि ये नहाते कैसे हैं सेल्फ, ये पानी पीने आ रहा है या तो फिर नहाएगा। ये देखिए ये नहीं मान रहे हैं, अब ये मानेंगे भी नहीं मुझे लग रहा है, अब इनकी पिटाई होगी तभी मानेंगे ये देखिए अलग करना पड़ा, पता नहीं इनकी फीमेल कहाँ है। ये फीमेल इधर बैठी हुई है, फीमेल मिल नहीं रही किधर है।
उधर कोने में बैठी हुई है। और ये देखिए चुन्ना, ये बहुत प्यारा मिट्ठू है। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है मुझे बताइएगा कमेंट में, और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं भी कुछ आगे कर पाऊँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो बताइएगा मुझे कि मैं और किस टाइप की वीडियो बनाऊं और क्या क्या बताऊं अपनी वीडियो में, और अच्छी कैसे करूं इम्प्रूवमेंट अपनी वीडियो में। तो कमेंट में मुझे बताइएगा ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को किस टाइप की वीडियो देखना पसंद है और किस टाइप की वीडियो आपको पसंद आ रही है पैरेट्स की। और चलिए ठीक है, आज के लिए इतना ही। पॉसिबल होगा तो हम आप इसका जो बच्चा है वो आपको दिखाएंगे। चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल।